ये फैट मोड है ना ऊपर वाला। नहीं जी नमस्कार सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम वेरी गुड इवनिंग टू यू। बहुत ही खुशी हुई आपके दीदार हो रहे हैं और मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने समय निकाला हम सबके लिए। आपको बड़ा याद करते हैं पर अभी ये कोरोना वायरस के कारण मैं आपके पास आके नहीं बैठ सका। देखिए यूं कंप्यूटर के जरिए वार्ता करनी पड़ रही है। आपने देखकर मुझे कौन याद आ रहा मालूम है आपको? फहीम साहब याद आ रहे हैं। तो लोग सब अच्छे-अच्छे लोग सब चले गए। हाँ जी, आपसे बहुत प्यार था उनका, बहुत प्यार था आपसे। ठीक है, उससे भी जो वहाँ पर जो आते थे ज्यादा हमारे तो यही है, घर पे भी रोज आते थे जी। शफात जी शबाद भाई भी चले गए। हाँ सभी हमें छोड़ के चले गए। जी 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 मैं इंतजार कर रहा हूँ ऊपर वाले की। वो ऊपर वाला तो सदा हमारे साथ भी आपके साथ भी है पर हमारी खुशनसीबी के है आप हमारे संग हैं। अभी हम सबको आपका जो आशीर्वाद है आपकी जो प्रेजेंस है उसे हम अभी भी निवाजे हुए हैं। हम सब परमात्मा के शुक्रगुजार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपको जो हमें याद करने के लिए। आई एम सो ग्रेटफुल दैट वी कुड आई एम ग्रेटफुल टू द परम पुरुष परमेश्वरा की ये सबब बना मौका बना। सो मैं दो मिनट हाँ जी कहें आप कहें कहें आई एम ग्रेटफुल टू गॉड जी फॉर गिविंग अस दिस अपॉर्चुनिटी दिस इवनिंग टू से समथिंग। आई डोंट नो व्हाट अबाउट मी बट व्हाट एवर आई विल फील is necessary and speak. जी जी। But ये जो मौका मिला, this is a great opportunity for a living person at this age of 85 and still managing to do. I'm going back year 1960 when I joined Yale University. 1960 में ज्वाइन किया, 1999 में रिटायर किया मैं। हिस्ट्री तो आपसे बाद में बात करेंगे, पहले आप सवाल करिए मुझे
आप बात करिए, कुछ जो कुछ कहना है आपको जरूर जरूर मेरे बारे में, मेरे बारे में जो कहना है बोल दीजिए जी। आपके बारे में मैं आपके सामने बैक बाइट करूंगा, देखिएगा, तैयार रहिएगा। सो फ्रेंड्स, इट इज माई रियली माई प्लेजर टू बी विद वन ऑफ इंडियाज लिविंग लेजेंड्स, टू बी इन कन्वर्सेशन विद हिम। आई हैव नोन हिम फॉर यू नो डेकेड्स नाउ, एंड सम ऑफ माई वेरी डियर एल्डर्स वर वेरी क्लोज टू हिम। प्रोसेस के सक्सेना यूज टू स्पीक अबाउट हिम, डॉक्टर सुमति मुटाटकर वुड ऑफन स्पीक अबाउट हिम, फहीम साहब अंडर हुम आई प्रैक्टिस्ड एंड प्रैक्टिस्ड एंड प्रैक्टिस्ड, आई डोंट नो हाउ मेनी थाउजेंड्स ऑफ आवर्स, इट वॉज लाइक माई फादर एंड मी लाइक हिज सन, and he was very fond of Debuji and Usada Sad Ali Khan. So as he was remembering so many, and my very dear friend Shafaat Khan, the tabla, the great tabla maestro, sadly whom we lost, as Pandit Ji was just mentioning, very early on, we lost him at his prime. So remembering him, I'm also remembering down the memory lane. So it is an absolute pleasure to be in conversation with one of the world's great musicians, not just India. He's not bound by the boundaries, political boundaries. The cultural boundaries have no limit. They it's an ambit, like when you spread your wings, you know, imagination knows no bounds, and expression, the art of expression, the ability to express, or expression at the hands of a master knows no bounds. It knows sense of propriety, yes. So it is really my pleasure. This is the 79th Baithak of the Yaranath Virtual Baithak series, 79th Mela, inspired by Baba Sheikh Farid's Duda Thani Na Aavai Phir Hoye Na Mela. And this, I think, is a very, very important conversation in that sense of two people, I as a head of a tradition which is more than 5.5 centuries old, coming directly from Guru Nanak, my ancestor being his direct disciple, and Panditji is belonging to another massive tradition which has served music and culture for centuries, and he represents all of them. So it's a conversation of a kind. It is not, these conversations are not between an interviewer or a journalist. They're all wonderful people, but these are different conversations. This series is, of course, as you, some of you have known, and others, those who are joining for the first time, is dedicated to the 550th birth anniversary of Sahib Sri Guru Nanak Dev, which our nation is celebrating, not just in the country, but Punjabis and Indians living around the world have been marking the 550th birth anniversary. Guru Nanak born the year 1469, and this being the 550th birth anniversary. Until November, we are celebrating that. Pandit Devabrata Debu Chaudhary is among India's senior most sitar exponents and educators. He began his early training under Panchu Gopal Datta, and then for 38 years studied under the legendary Ustad Mushtaq Ali Khan, who was the foremost exponent of the 17th fret sitar of Tansen Senia Gharana. Debu Chaudhary has been playing for All India Radio since 1948 and today holds the rank of a national grade artist. That's quite a journey, and I'm looking forward to speaking, coaxing, rummaging his memory. I'm really going to beg of him to share some of the early days and the decades that he has seen go by, the kind of musicians he met and he saw, admired, and then eventually influenced. There's a whole generation, more than 1,000 students to his credit. And with 56 albums to his name and a career of acclaimed recitals across India and the globe, Pandit Chaudhary is similarly prolific as creator of 8 ragas, including Palas Sarang and Prabhati Manjari, which is dedicated to his late wife, and he has authored 7 books. He is a former dean and head of Faculty of Music and Fine Arts at the University of Delhi, where he has seen 38 PhDs, through their doctoral studies. Honored with the Padma Bhushan Award by the Government of India, Pandit Chaudhary is also the recipient of the Delhi Government's Parishad Samman as well as the Rashtriya Sangeet Natak Akademi Puraskar. Dosto, meri aaj khushnaseebi hai ke watan de saade vadde vidwan Pandit Devabrata Debu Chaudhary unna de naal meri aaj vaarta rahegi. Unna kolo assi bada kuch samjhange, sikhange, unna to puchhange. Saade watan de vadde sitar vaadkaan cho hange, jinna di mudli sikhya janab पंचू गोपाल दत्ता होना कल हुई, पर फिर खास करके काबिले गौर है कि 38 वरे वतन दे वड्डे जड़े विद्वान हुए ने
जिन्हों का इतिहास में नाम है उस्ताद मुश्ताक अली खान साहब, उन्होंने कोल उन्हों की सोबत बह के उन्हों की गोद में बह के इन्होंने इल्म हासिल किया जो अपने आप च करिश्मा ही जाने जाता है। 17 पढ़दियां की ये जो तानसेन सेनिया घराणा वाली रबाब है ये वो खास महारत रखते सन। इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो वास्ते 1948 तो बजाया है और इस वेले नैशनल ग्रेड आर्टिस्ट हैं गए। 56 एल्बम्स इन्होंने बनाईया हैं गियाँ रिकॉर्ड कीतिया ने, ते इन्हों का जड़ा वादन का जड़ा करियर हैगा है वो इन्हों कला हिंदुस्तान दे कोने कोने ते नहीं दुनिया के कोने कोने इन्होंने जाके सितार दी और हिंदुस्तानी जड़ी संस्कृति है उसकी सेवा की है। इन्होंने 8 राग भी बनाए हैं गए जिन्हों के पालस सारंग ते प्रभाती मंजरी खास करके हैं गे। होर भी राग हैं गे, विश्वेश्वरी है, अनुरंजनी है, आशिकी ललित है, स्वनंदेश्वरी है, कल्याणी बिलावल है और शिव मंजरी है। सो तुहानू दस दिया कि 8 नाँ ने तुहानू मैं 2 वैसे दसे सन अंग्रेजी च भी, पर मैं क्या तुहानू जिहड़े खास करके हिंदुस्तान विच ते पंजाब विच सुन रहे ने वो जानन के ये राग उई नहीं बन जाया करते ने ते जदों बनते ने वो काबिले गौर होंदे ने। फॉर्मर डीन रहे ने, तुहानू पता है कि मैं इस वेले आप भी डीन हैगा फैकल्टी ऑफ ह्यूमैनिटीज़ रिलीजियस स्टडीज़ का गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी का। तो पंडित जी बहुत वरे रहे ने दिल्ली यूनिवर्सिटी के फैकल्टी ऑफ म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स के और जिथे उन्होंने 38 PhDs करवाइया और इन्हों हिंदुस्तान की सरकार ने नवाजिया खास करके पद्म भूषण सन्मान के नाल इन्हों चरणा चरपित किया। दिल्ली सरकार ने परिषद सन्मान चरणा समर्पित किया और राष्ट्रीय संगीत नाटक अकादमी ने दस्तक करके शुकराना अर्पण किया संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार दे सदका वो सहरे बजे इन्हों के। सो मैं बहुत खुश नसीब आज बड़ा बड़ी मैं खुशी है। पंडित जी वेलकम टू दी यारनाथ वर्चुअल बैठक सीरीज। मैंने कहा आपके सामने मैं बैक बाइट कर रहा था, आपके पीछे नहीं सामने आपके बारे में कह रहा था। कुछ तो इस उम्र में इज वेरी डिफिकल्ट टू रिमेम्बर क्या क्या किया मैंने। दैट्स ट्रू। और एक अब आपने छोड़ दिया जो खड़ागढ़ इंदिरा कला विश्वविद्यालय से मुझे डिलीट का उपाधि मिली। अच्छा हाँ, ये दैट्स ट्रू, वो छोड़ दिया मैंने, पर आपने बता दिया देखिए। चलो ये तो ऐसे बहुत सारे बहुत है आपका तो बायोडाटा तो मैं पढ़ने लगता है एक घंटा वहीं पे लगता मेरा, तो इसीलिए मैंने छोटा किया उसका, बहुत छोटा था कि वो मैं डिटेल इनफैक्ट दोस्तों फॉर डिटेल्ड यू नो कॉन्ट्रीब्यूशन बिकॉज इट्स इंस्पायरिंग यू मस्ट विजिट ptdebuchaudhary.com पंडित विच इज शॉर्ट एब्रीविएटेड पी टी डेब्यू इज DEBU चौधरी CHAUDHURI नॉट Y.com यू विल सी अ डिटेल्ड ब्रीफ ऑफ हिज विच इज स्पेशली द यंगस्टर्स स्टूडेंट्स मस्ट विजिट दैट एंड फील इंस्पायर्ड। हाँ जी पंडित जी आप कह रहे थे कुछ। हाँ मुझे खुशी है आज ये ऐसे बड़े बड़े महान महापुरुष के नाम लिया आपने, हम प्रणाम करते हैं, हम जानते हैं ये ऐसे गुरु सदियों में पैदा होते हैं, गुरु नानक जी कहिए, तो हमें ऐसा मौका आई एम वेरी फॉर्चुनेट इनफ टू बी अमंगस्ट यू। तो मुझे तो पंजाबी बोलना नहीं आता, तो मुझे याद है जब मैं पहले दिल्ली आया तो मेरे यूनिवर्सिटी में जो स्टाफ थे उनसे मैं पूछते थे भाई पंजाबी कुछ सिखाओ मुझे, तो मुझे पहले होते ही कहता की फर्क पड़ रहा कुछ हो ना हो की फर्क पड़ रहा की फर्क पड़ रहा। तो मैं भूला नहीं और ये कोई गल नहीं, ये जो चीज मैं सीखा था ये कोई किसी का हो गया कुछ ना बोलो कोई गल नहीं। खैर तो परेशानियों की लोड़ है तो ऐसे करते करते सीखते थोड़ा बहुत पंजाबी हम समझने भी लगे हैं, अरदास तो नहीं आता तो मगर कोशिश की एक दो बार। नहीं बड़ी खुशी की गल है, अज तुहाडे तो तुहाडे मुंह पंजाबी भी सुनांगे अज, ये भी खूब रहेगी। नहीं सितार में
पंजाबी सुनाएंगे आपको जी सर। जो मैं जब पंजाब जाता हूँ तो मुझे जरूरी फरमाइश होती है कि बजाना ही है मुझे। अच्छा तो क्या है बताइए की बजाते हो पंजाब का तुसी दसो तुसी नहीं हीर मैं हुणे प्रतीक तो मैं हीर भी सुना रहा सी पैर विच कोई हीर हम पहले से कोशिश करते रहे। अच्छा तुसी कदों कदों सब तो पहला कदों की थी तुसी कोशिश हीर दी जदों बजाई? हाँ और जो मुझे याद है अभी भी मेरे जो पंजाबी स्टूडेंट अभी ऑनलाइन आते हैं अमृतसर से किताब तो आप तो ऐसे बजाते जो गाने से भी अच्छा लगता है। बिल्कुल है एक लाइन सुनाऊंगा अभी तो अभी शुरू में जी हमें हमारे जो साहबजादे बेटे प्रतीक मिला दिया प्रतीक ने भैरवी में मिला दिया। अच्छा तो आप हमें कुछ सुनाए ना पंडित जी जो खान साहब की याद किराए उनके उनकी जो ताबियत थी और आपकी जो तबीयत है राग भैरवी में ही अगर आप हम सबको हम सब पे ज्यादा क्योंकि तबला नहीं होता ना। हाँ वो माहौल नहीं बनता। जी जी मैं समझ रहा हूँ आप भी देख रहे हैं ना जैसे बजा रहे हैं आप लगता है आप सामने बैठे हैं। जी लगता है लगता है पर है नहीं पर है भी है नहीं है। वही लगता है जो है लफ्ज बहुत जरूरी है जी ये जरा देखो जरा सी गुड़िया की लंबी कहानी शुरू में हमारे वेद में चांटिंग होते हैं वो कर लो पहले Thank you.
वाह वाह वाह। भी है फिर भी एक बादशाह राग हम कहते हैं, जब भी बजाइए आपको रोना आ जाए। देखिए ना, जो हम बाद में करेंगे बताएंगे, जो भीड़ में रुला देते लोग रोते हैं, हमने रुलाया लोगों को, मुझे याद है। तो नहीं नहीं बजाइए पंडित जी, मिजाज बनाए भैरवी का, अब तो आप रुला दीजिए, अब तो आंसू बहने को कर रहे हैं। वाह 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 Thank you.
उसका एक रजिस्टर आ गया। वाह वाह क्या बात, इसमें डेवलप करूं। हमारे घर में किसी ने सितार नहीं बजाया। अच्छा, किसी ने कहा नहीं मुझे सितार बजाया। तो मेरी जिंदगी जो है एक मिसाल के तौर पे दे, आप कह सकते से लोगों से बोल सकते हैं, मुझे किसी ने बोला नहीं। आज मैं जहां तक तो ये मैं गुरु कृपा है, गुरु भाई गुरु कहते ना, सब भाई गुरु की कृपा है। हमारे हमें यूनिवर्सिटी में आए, हमें लड़ना पड़ा 10 साल रहने के लिए। वो कहानी आपको सुनाएंगे नहीं, शफात को मालूम था जी। तो हमें बहुत मुश्किलात की सामना करना पड़ा। सीता शुरू किया हमने, पिताजी ने बोला ने सीता नहीं पढ़ाई करो, सीता नहीं बंद कर दिया। फिर हम रोते रोते माँ के पापा बोला रोज रोते थे, शुरू कर दिया, फिर शुरू दोबारा शुरू किया। मैं छोटा सा था, मैं रेडियो में पहली बार कब बजाया को मालूम है? 48 में 47 में बजाया बच्चों के प्रोग्राम में। अच्छा, 47 में पहले एक साल पहले शुरू कर दिया, मतलब बच्चों के प्रोग्राम होता था पिछले। तो धीरे धीरे हमें पिताजी ने बोला कि तुम मैट्रिक पास करो फिर सीता सीखोगे। अच्छा, तो वो कंडीशन था मैट्रिक पास किया फिर उस्ताद साहब के पास गए। उस्ताद साहब से गए, वहीं पर जाके मुश्किलत पहली मुश्किलत वहीं पर आई जी। उन्होंने मुझे देखते ही कहा अच्छा तुम आ गए, उनके बेगम को कहा देखो और एक ब्राह्मण आ गया। अच्छा, क्योंकि दूसरा ब्राह्मण जो चला गया था छोड़ के तभी मैं गया, वो निखिल बनर्जी था। अच्छा अच्छा, उनसे सीखते थे बहुत लोगों को मालूम नहीं। मुझे बोला जा तुम 19 पर्दे में सितार बजा तो काटो, 2 पर्दा काट दो, 17 पर्दा करो। अच्छा, और 2 महीने के लिए सरगम करो, पहला लेसन ये था। जबकि मैं रेडियो बजाता था, 48 में मैं अपने उस्ताद के पास गया। मैं आज आकर किसी से कहें आप तो भूल जाओ जो बजाए, पर्दा काटो और 2 महीने के लिए सरगम करो, क्या होगा आप बताओ? भाग जाएगा वो तो। हाँ, ये है हमारी कहानी। मैं तो मैं आज दुख की बात नहीं करेंगे, आप खुशी की बात करेंगे। ये मुझे कितने दुख सहने पड़े ये सितार सीखने के लिए, जी, बजाने जी, के लिए, आगे आने के लिए। मतलब मैं अगर मिसाल देना चाहूँ कि जिसके घर में कभी सितार किसी ने नहीं बजाया, कितनी मुश्किल का सामना कैसे हमने करा,
हमारा कोई ऐसे कोई अच्छे कलाकार के कोई पीछे बड़े बड़े बिजनेस हाउस होते हैं, माई बाप होते हैं, बिल्कुल माई बाप, हमारा कोई माई बाप नहीं था। और क्या कि मेरे उस्ताद को इतना कमर्शियल नाम नहीं था जी। आज मैं जी। आज बात कर रहा हूँ, जो लोग कृपा करके सुन रहे हैं मुझे, मुझे कह दे कितने लोगों मालूम है उस्ताद मुश्ताक अली खान, और आपने कहा और कितने बड़े थे वो, ये भी किसको मालूम है, आम पॉपुलर नाम नहीं है ना। जब मैं उनके पास गया था, मैं बताया ना, उसने मुझे साल भर तक बहुत परीक्षा की कि हम छोड़ के जाए या नहीं। हमने कहा था उस्ताद साहब आप हमारा परीक्षा लीजिए, हम कभी आपको छोड़ के नहीं जाएंगे। आज भी देखिए दिल्ली में जसोला में उनके नाम से एक सेंटर हमने बनाया, बिल्कुल प्रतीक ने बताया होगा आपको, बिल्कुल उस्ताद मुश्ताक अली खान सेंटर फॉर कल्चर, चार मंजिल मकान किसने कर दिया, मेरे कोई बिजनेस हाउस से मजा मजा मदद करने वाला नहीं था। एक जो नाम लेंगे जो मदद किया मुझे, सब ने किया, मगर इसमें सबसे सबसे पहला नाम जिसको मिलने चाहता हूँ वो है शीला दीक्षित जी। वाह, बहुत प्यार करती थी वो आपसे, मुझे मालूम, बहुत स्नेह करा उनका। बोले कि देवू तुम, नहीं देवूदा बोलते थे मुझे, देवूदा देवूदा आप करते रहो, हम आपको मदद करेंगे। तो ये मेरी एक उन्होंने मुझे कहा देवूदा सब दिल्ली में अपने अपने नाम से सेंटर किया है, अपने अपने नाम से नहीं क्यों लिया, अपने उस्ताद मुश्ताक अली खान से अपने नाम से क्यों किया। तो मैंने कहा मुझे आप जानते कैसे, मुझे किसने बनाया, जिसने मुझे बनाया वही तो मेरे सब कुछ है भगवान। वाह वाह वाह, तो ये भी एक मैं मिसाल में काम करना चाहता हूँ हिंदुस्तान में, ये आपने गुरु के लिए सेंटर बनाया, बिल्कुल वो भी दिल्ली में, मतलब बहुत सारी बातें हैं जो बेमिसाल है। आपका जो प्यार और स्नेह और सत्कार और वफा अपने उस्ताद और पीर के प्रति लेजेंडरी है पंडित जी, एक मिसाल है अपने आप में, और ख़ास करके आज ये जाननी बड़ी ज़रूरी है, लोगों को याद दिलानी बड़ी ज़रूरी है, बिल्कुल। और मैं सबके आभार प्रकट करता हूँ कि मैं पीछे मुड़ के देखा नहीं, मुझे खींचा गया पीछे से, अगर मैं पूछी मुड़ के देखा नहीं, यही बात सबको मुझे एक ने मुझे, मैं एक कलाकार कौन कहा था मैं भूल गया, दिल्ली में कहा था, कहते थे देवू जी जब लड़ाई करते हैं तो मिल जाता है, हम लड़ाई करते हैं हमें नहीं मिलता है। मैंने कहा ये मेरी भाग है, नसीब है, और उस्तादों की दुआ है वो तो है ही है, उसके बगैर अनगिनत उस्तादों की। मैं एक चीज मेरे उस्ताद ने बताई कि बेटा देख सबकी दुआ लो। वाह वाह, मैं किसको किसको नाम लू, कहाँ से नाम लू, मतलब पंडित ओमकरनाथ जी से नाम ले लीजिए, उस्ताद फैयाज खान का नाम ले लीजिए, जो लोग आप बड़े बड़े नाम है आज, ये लोग तो कहानी है सबके लिए जी जी। आमिर खान साहब, हमारे आमिर खान साहब हमारे इस चित्तौड़ पार्क में घर पे खाना खा के गए, लास्ट विजिट दिल्ली का उनका हमारे घर में था। अच्छा, हाँ, उसके बाद कलकत्ते में एक्सीडेंट हो गया। उसे विलायत खान साहब, कौन नहीं, हमारे घर सब आए, ये जो आप जहाँ बैठे हैं यहाँ पर उसे विलायत खान साहब आके ठहरे। अच्छा अच्छा, तो मकान बनाया मैंने पहले स्ट्रगल तो बोले दिल्ली देश दिल्ली में आके मैं ये प्रतीक जी को मैं धन्यवाद देता हूँ जो वो मुझे आगे बढ़ा रहे हैं, आगे मुझे तो बढ़ाने के छेड़ लीजिए छेड़ लीजिए, अपने बेटे को भी छेड़ लीजिए, कोई नहीं, हम कोई नहीं देख रहे हैं, हम हमारे सबके कान बंद है, आप छेड़िए उसको,
प्रतीक देख ले तेरी खबर ली जा रही है अब। प्रतीक जब सुनता है ना सोच नहीं सकता, मैं दिल्ली में आया नौकरी लेके, जहाँ रहता था मैं, चार लोग हम नौकरी के लिए दिल्ली आए थे, एक कमरे में करोड़ बाग में वेस्टर्न एक्सटेंशन एरिया में रहते थे। अच्छा। 9A ब्लॉक में चारों मिलके हम 200 रुपये किराया देते थे। अच्छा। एक वक्त का खाना खाते थे बस, क्योंकि यूनिवर्सिटी में जो नौकरी लगा था उसे 200 रुपये की नौकरी था मेरा, उसमें से 50 तो गया किराए पे, आने जाने का 15 नंबर का बस रुकता उस जमाने में। अजमल खैर क्या कहते हैं मॉरिस नगर यूनिवर्सिटी का 15 पैसे का बस किराया था, वो देते थे, खाना खाते थे। तो वो एक शुरुआत मेरी जिंदगी है जो बहुत मेहनत करी मैंने, मगर मैं एक जिद था मेरा, मैं पीछे मुड़ के नहीं देखना मुझे। आप मुझे पूछो कुछ, क्योंकि मैं तो पूछ ही रहा हूँ, मैं सुन भी रहा हूँ बड़ा। अच्छा मुझे ये बताइए कि मैं फिर अब वापस 1948 में जाना चाहता हूँ, 1948 में जाना चाहता हूँ कि आपने अगर मुझे कहा है कि पूछो, वो जो सरगमों का रियाज खान साहब ने करवाया वो क्या था, जब 19 पर्दे से 17 में आए तो वो रियाजत क्या थी पंडित जी, उसके बारे में कुछ अगर याद आए, कौन सी ताने थी, क्या था अंदाज, वो बताएं जरा। ये देखिए, हो गया हाँ। इसमें दो पर्दा जो होते तब क्या होता, शुद्धि बजाया शुद्धि बजाया ये नहीं है, जो हम बजाएंगे से बजाओगे ना, एक से पर्दे बजाना होता है, पियानो बजाते हैं, हारमोनियम बजाते पर्दे में, उसे मेन नहीं है, तो क्या होगा, मारा है हम तो भगवान से कहते हैं मुझे और दे शक्ति दो और थोड़ा सा मीठा बजाए, हमारे दुश्मन भी कहते हैं कि मेरा हाथ बहुत मीठा है। आप बताइए कुछ आपकी बात। और मैं रियाजत की बात कर रहा था कि एक तो पर्दे आपने दिखाए कि एक तीवर रिखब जो है वो नहीं है और निखात एक पर्दा उसमें कम है, इसमें भैरवी में मिलाया, कोमल ऋषभ में मिलाया, बिल्कुल आमतौर पर शुद्ध ऋषभ होता है, बिल्कुल। और उसमें जो एक तो कोमल मतलब एक रिखब का पर्दा कम हो गया ना, अभी मैं समझ रहा हूँ कि भैरवी में वो मिला है, हमारे लिए एक थी कोमल गा और कोमल नी नहीं है, अच्छा कोमल गंधार और कोमल निखात नहीं है, ठीक है अभी तो मिला लिया भैरवी, वो तो हाँ वो तो पीछे स्लाइड हो गया ना, मूविंग फ्रेट है। तो
बता रहे थे कि रियाजत जो आपसे सरगम में कहा खान साहब ने सबसे पहले, वो फिर कैसे, वो क्या थी, उन्होंने आप बताई थी या आप जो रियाजत कर रहे थे उसी बस पर्दे को हटा के कहा, वो क्या बताया, क्या रियाज किया आपने पहले साल? तो पहले उसमें कोमल गंधर कोमल निशा नहीं था ना, तो हम सरगम में बताए ऐसा सरगम में करते थे। हां फिर उन्होंने एक देश के ऊपर हमें सरगम कराया, सारे मापा निशा जैसा नीदे मामा करे सर, दोनों निशा रखते हैं देश में। तो पानी से नीदे मामा करे तू सारे मापा निशा रिसे, अभी इसमें पर्दा चेंज क्रम करना पड़ेगा। उसमें करते थे फिर इसमें बोल करते थे सितार के बोल उधर ना दे रहा, ये बोल करना पड़ा। तो जो पहले जी कहे जी कहें ये बोल अगर मैं आज किसी को कहूँ जो दो महीना करो वो चले जाए और कहीं, ऐसे इतना धीरज आज किसी के पास नहीं है। आज है कि जल्दी हम एक रेडियो में बजा चाहते, आजकल तो रेडियो का भी नाम नहीं लेते, टेलीविजन स्टेज ये स्टेज दे दे मुझे। वो जो लगन हम हमेशा जब ये भी कहते हैं लगन रहा नहीं जी। और ये जो बोल आप जैसे सितार के बताए जो आपने पहले जो सीखे थे दसवीं तक आपने जो किया और खान साहब से जब शुरू किया, उनके बोल बोलों के प्रकार अलग थे या वही थे, किस तरह था उनका, कुछ बताएं कैसे कैसे उनके अंदाज थे? तो पहले से ही अलग हो गया। अच्छा बोल तो दा और रा के, देखिए सितार में बोल जब होता ना दो ही बोल होते, पहले भी दरा दरा बस बजाते वही है था। अभी भी इसमें खासिक पास जब गए उन्हें सिस्टमेटिकली हमें सिखाया, पहले दारा दार दिर दारा फिर दार दा दार दा सितार बजाने में आज तक भी हमारे काम आते हैं। देखिए बंदिश का धीरे धारा धीरे धारा एक बार बोल बांध दिया मैंने 16 मात्रा में, अच्छा हो गया। अब जब बंदिश बजाते हैं बंदिश में हमें बोल बजाना पड़ता है, ले में तो बजते ही है, ले मतलब तीन तार एक तार जो भी तार हो, तो ज्यादातर सितार खानी जो सितार होता है ना जो तीन तार में होता है दादुलारा, एक बोल सुनाओ देखिए बड़ा स्पीड पड़ा
वाह वाह, सुनाइए खान साहब, इरशाद फरमाएं, पूरी सुनाएं, क्या बात है, क्या बंदिश है, ये खान साहब की कराई हुई है? नहीं, ये पुराने लखनऊ के। अच्छा, लखनऊ के कौन थे? ये है हमारे, नाम मैं भूल जाता हूँ कभी कभी। जी जी जी, नाम याद नहीं आ रहा है जी। लखनऊ, अच्छा लखनऊ की है। क्या अस्थाई की उठान है पंडित जी, क्या बात है, इरशाद फरमाए जरा। वाह वाह वाह, मैं उस्ताद की बंदी सुनाता हूँ जी। मध्यम पे सम है, मतलब जाके रुकती है, न्यास है इसका, पुरानी बड़ी, क्या बात है, आजकल ये सब बंदिश कुछ सुनने में नहीं मिलती। हाँ, डा डा डा, क्या मध्यम पे आके रुकती है, क्या बात है। एक भैरवी में
फहीम साहब को बड़ा पसंद था ये, आपने इसका अंतरा काबिल गौर है। यार वे नेत सुख सुखे दी, यार वे नेत सुख सुखे दी, साम पाई यार वे। अंतरा बड़ा पसंद था उनको। वर लोड़ींदा आया वजी वधाई यार वे। इसका अंतरा बहुत फहीम साहब को पसंद था कि गवा बद बे। एक क्या था शुद्ध भैरवी का जी, मुझे सुनाया था। अच्छा जी। ओ तुम नचो समा दया सु नाना प्रकार, तुसे ना विचारो सदा माय माय माय। वाह वाह। द्रुपदी उसे मैं विचार सुना फहीम साहब बहुत गाते थे जगत जननी, खंडारवाणी, खंडारवाणी की है। आम जगत जननी ज्वालामुखी माता सरस्वती शारदा विद्या देवी दयानी दुखहरणी, जगत जननी ज्वालामुखी माता जोई जोई मागत सोई बल पावत, मन विद्या पूर्ण करनी दुखहरणी जगत जननी। ये उनको याद करते और प्यार करते थे जी जी। आप सुनाइए ना पंडित जी, आप इतना भैरवी क्या बजाते हैं। अब अलाप हुजूर, अलाप दिखाएं, अलाप खान साहब की याद दिलाएं, अपनी याद कराएं हमें। वाह क्या बात है।
मैं देख रहा हूं कि जो जो बंदिशा को जो स्ट्रक्चर है, जैसे उस्ताद बहादुर खां हुए, सादिक अली खां कानून मौसी की किताब में लिखते हैं कि रबाब जो थी या रुद्रबीन जो पुरानी थी हिंदुस्तानी रबाब, ये मैंने सब वो आपको दिखाने के लिए रखी है, ये जो ये देखिए ये जो रबाब है ये मेरे हाथों की बनी है, ये देख रहे हैं ये ध्रुपदी रबाब, ये गुरु अर्जन देव जी की रबाब के ये है, इसके ऊपर फ्रेट नहीं है कोई भी। और कहने का भाव कि ये जो सिस्टम है बजाने का, बगैर पहले जब बजता था तो बगैर झील के ये था है ना, और ये सिस्टम था, जो दोनों उंगली का जो तीनों उंगली का बाज था, जैसे सादिक अली खां कहते हैं अपनी किताब में कि बहादुर खां रामपुर के बहुत ऊंधा रबाब बजाते थे जिसमें चार तारे थे फौलाद के, और उसी में वो कहते हैं कि गुरु नानक का जो दूसरा रबाब था इजाद किया हुआ, उसका शक्ल सूरत वही था हिंदुस्तानी रबाब या रुद्रबीन का जिसमें छः तार थे जो रेशम के थे। ये जो गतों का जो स्ट्रक्चर है जो सितार में आया या जो वीण है अकेली जो रुद्रवीण के नाम पे आजकल मशहूर है पर दरअसल अकेली वीण थी, तो उसके ऊपर वो जो पुरानी रबाबी गतें थे जो स्ट्रक्चर देखा हूँ दादर दारा, ये जो सारा स्ट्रक्चर है क्या, और आपका जो सेनिया घराना है क्योंकि तानसेन भी ये रबाब बजाते थे जो पुरानी जिसको वीण कहते थे, वो क्या गतों का क्या वो गतें इन्हीं गतों में मिल जाती हैं, अगर उनके दिदा एंथ्रोपोलॉजिकल परस्पेक्टिव से अगर हमें देखना हो तो क्या वही जो इल्म जो गुम हो गया, शायद वो साज गुम हो गए सरोद के नाम पे पुराने या और साजों के नाम पे नए जो इजाद हुए लेट 19th और अर्ली 20th सेंचुरी में, वो जो इल्म था क्या इन्हीं गतों में वो जीवित है अभी? नहीं, क्योंकि मैं पहले ही बता दूं हूं, जो आपने अभी आवाज सुना है ना जी साज का जी, अभी का आवाज तार का है जी जी, ये गट स्ट्रिंग का था, वो गट्स का जमाना जब से गया जी, जब तार का जमाना आया तो बजाने का स्टाइल में बहुत अंतर आ गया। अच्छा, बहुत वो बहुत क्या अंतर देखा बताएं जरा, क्योंकि आपने वो दौर देखा है। नहीं देखी ना, देखिए ये तार, या तो कुछ साउंड का कंपेयर होता है मिलता था, मगर जब ये बाज के तार में था स्ट्रिंग आ गया, स्ट्रिंग मतलब स्टील आ गया, देखिए
उसमें तो चलता इसमें जो बजाते थे हमारे बोल तीन तीन उंगली से बजते थे अब जब वो दौर दौर चला गया तो स्टील में आया जब आ गया तो ये जो स्टील के तार में आने से जी तीन उंगल का तीन उंगल का दिखाइए एक बार फिर मैं क्लोजअप ले रहा हूँ तीन उंगल का दिखाइए देखिए मस्जिद में बोल चाहिए तो ये उंगली से बजाते थे यह तीन उंगली यहाँ से बजते थे यहाँ से तीन उंगली यहाँ से भी बजते तीन उंगली हो गया एक दो अब दाहिने हाथ में बोलेंगे एक चार दो उंगली बजेगा नहीं मिजरब चाहिए जी डगर सारेगा हम बजा रहे हैं आप लोग डगर डा तो तीन उंगली से वो जो बजते थे धीरे धीरे प्रचलित हो गया हमारे उस्ताद साहब तीन उंगली बजाते थे मालूम है इस बात को अच्छा नहीं मुझे नहीं मालूम था अच्छा वो भी तीन उंगली से वाह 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 सर सुरवार बजाते थे तीन उंगली बजाते और मेरे सामने देखी बात है जो 1953 में ऑल इंडिया रेडियो में नेशनल प्रोग्राम शुरू हुआ तो आए थे बजाने के लिए पहली बार अच्छा उस जमाने में पंडित रविशंकर जी नेशनल ऑर्केस्ट्रा के डायरेक्टर थे जी मैं भी था मैं देख रहा था उन्होंने बोला जब दादा ऐसे सुरवार में हमने सुना नहीं राग पूरिया उस तीन उंगली का बोल द्रा इसे बोल तीन उंगली बजाते तो धीरे धीरे जब ये तारों का बदलने की टाइम आया तो तार स्टील तार में आ गए तो वो बोल रहा नहीं और पर जैसे जैसे बहादुर खां की जो बात कानून मौसीकी में सादिक अली खां कहते हैं वो रबाब के जो बयान देते हैं रामपुर में वो उसके चार फौलाद के ही तार थे ये जो मैं बजा रहा हूँ ये गट स्ट्रिंग वाले हैं गुरु नानक की रबाब में रेशम के छह तार थे जो सादिक अली खां कहता है कि छठा तार गुरु नानक ने लगाया जो छह तार का जो कॉन्सेप्ट है रबाब पे वो बयान वो देते हैं 1874 में जो किताब नई सड़क पे छपी थी तो वो जो बहादुर खां और दो तीन नाम लेते हैं और रामपुर के जो रबाब बजाने वाले हैं जो हिंदुस्तानी रबाब जो दूरबीन जो पुरानी कहलाती थी तो वो तो फौलाद के तो तार थे ही उसमें तो उसमें क्या चीज थी ये कारण क्या समझते हैं कि वो साज जिनका इतना इतिहास है जिनका जो तानसेन ने बजाया हो स्वामी हरिदास ने बजाया हो भाई मर्दाना ने बजाया हो गुरु गोबिंद तक ने बजाया हो गुरु अर्जन ने वो साज लुप्त कैसे हुए आपके दौर में जब शुरू में 40s में तो शायद लास्ट लोग रहे होंगे जिन्होंने बजाए होंगे अपनी जवानी में ये क्या हुआ कि ये साज खत्म हो गए इसलिए खत्म हो गए बजाने वाले रहे नहीं जो ये साजों को बजाने के लिए जितनी मेहनत लगन चाहिए था अच्छा तो नहीं था आई सी इतना देखिए जिसके नाम ले रहे हैं बड़े बड़े गुरु को ये लोग
साधना करते थे। धीरे धीरे जमाना बदलते आया, देखिए परिवर्तन का जमाना है। जमाना में अगले 100 साल में आप कुछ सितार में परिवर्तन देखेंगे, सितार बज रहे ना, अगले 100 साल में देखेंगे थोड़ा सा चेंज होगा, परिवर्तन बजाने में भी होगा। देखिए पहले जो सितार बजते थे आज वो नहीं बजते हैं। अब देखिए पुराने जमाने में रिकॉर्ड हम सुनते हैं, हमें बहुत सुना मैंने, 100 साल के पुराने रिकॉर्ड, 150 साल के पुराने रिकॉर्ड, अभी हम बजा रहे हैं, हमें अच्छा लगता है। आप सुनिए देखिए, बात कर रहे हैं उसको हर एप्लीकेशन में मतलब होना चाहिए। ये पुकार हो गया, ये जो अप्रोच गाने बजाने का दिन बे दिन बदलता रहा, पहले नहीं हमने रिकॉर्ड नहीं सुना ऐसा, वो ज्यादा स्ट्राइक पे था, मिजराब पे, और मिजराब के ऊपर ज्यादा जर्ब था, मीटदार कम था ना, काम बहुत कम थी, 3 सुरों की मीट थी शायद, फिर डांट को टेढ़ा किया तो 5 सुर 7 सुर तक, अब तो सब तक घुमा देते हैं। देखिए आप पूजा करते हैं ना, इबादत करते हैं, अब इबादत में पुकार करते हैं ऊपर गुरु को, क्या क्या बोला सारे साहब, ये पुकार देखिए, सुन लगा आपको कुछ? बेशक बेशक, पर ये जो गुंजाइश थी पंडित जी के, जो सितार शुरू का हमने देखा, जब डांट सीधी थी, वर्ट एकदम 90 डिग्री पे लगती थी, तो उसमें भी तकरीबन 3-4 सुरों तक का खरज से मध्यम तक तो खिंचता था। अगर इसको देखें, रबाब जो है पर्दे के बगैर है, और इसके अंदर भी क्योंकि लंबी है डांड, तो उसमें जैसे कहें सूत जो है वो खिंचता है, जैसे मैंने दिखाया उसका सुर चाहे अलग है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ हैं, इसका सूत भी लंबा है, और गट स्ट्रिंग जो मैंने देखा लोहे की तार से ज्यादा लाउड होता है। अब ये सो ये एक जो गुंजाइश है अकेले ये कर रहे ना, हाँ आपको पढ़ता नहीं आसान है, पढ़ता है मुश्किल है, बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली, सूद के गुंजाइश इसमें जवाब में है, बिल्कुल हाँ। सो ये मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि मैंने ये साज, मरे हुए साज अपने हाथों से बनाए हैं, रिवाइव किए हैं। गुरु अर्जन देव जी का रबाब है जो 16th century का इंस्ट्रूमेंट भाई रूपा पंजाब में पड़ा, उसका ये रेप्लिका है, कि इन साजों में गुंजाइश थी, इनमें वो है जो पर्दों वाले जो मैंने आज के आधुनिक साज हैं, जिसमें 1.5 की 2 सप्तक की सीधी सपाट मीट जाती है, इसमें एक जाकर और इसमें तान भी जाती है, कि ऐसे अद्भुत साज जो इतनी बड़ी हस्तियों ने बजाए, मैं हैरान हूं कि मर गए। अबे वो लोग रहे नहीं, आपने जो बात कही ना कि मेहनत नहीं कर रहे, बहुत बहुत बड़ी बात की आपने, आप और बताएं आप कह रहे थे कुछ। मैं कह रहा हूं ये आप देखिए, मैं अपने उस्ताद को भी कहा, एक युग जाते हैं खजाना चले जाते हैं। आप बता सकते हैं तो रबाब आप कौन बजाता है? हाँ, कोई भी नहीं, कोई भी नहीं, क्यों नहीं? एक युग चले जाते हैं खजाना लेके, इतने बड़े बड़े कलाकार, आप फहीम साहब भी ला लीजिए जी, इतने बंदिश उनके पास, बिल्कुल कितने देखे गए, बिल्कुल देखे गए सर, धीरे धीरे
लुप्त होते जा रहे हमारे खजाना। अब मेरे बड़ा बेटा है, उसको मैंने चारों उंगली का बाज था पुराना, जो गुरु घर में जो मैंने रिवाइव कर सका वो मैंने दिया है, पर वो बच्चा पढ़ रहा है अभी एमए संस्कृत वगैरह पढ़ रहा है वो यूनिवर्सिटी बोलोनिया में। पर सवाल ये था कि वो तो चलो भविष्य हो गया, पर मैं हैरान हूँ फ्रॉम एज ए रिसर्चर, एज एन आर्काइविस्ट, एज ए रिस्टोरर कंजर्वेटर, जो जहाँ जहाज बनाता था मैं, एरो मॉडल्स बनाने कॉम्पिटिशन जीतने, वो काबिलियत हाथों से साज बनाए, ताउस बनाया, सरंदा बनाया, रबाब बनाई, और फिर मैं सोचता था कि इतने अद्भुत साज हैं, इनको बनाने में ही इतना अनुभव है और बजाने में क्या होता होगा। मैं तो हैरान हूं कि हम लोगों ने अपने अपने विरासत का कोई अंग्रेज नहीं आंखें मार के गया, हमने ही इनको ठुकरा दिया लगता है कि ठीक है माना पार्टीशन हुई, पार्टीशन हुई, बड़ा कुछ हुआ, पर दुख होता है कि इतने देखिए आप क्यों उन लोगों का गाली देंगे हम, बिल्कुल उस्तादों ने क्या छोड़ के गया, क्या देखे गया। हाँ ये भी बात है, बहुत बड़ी बात है, बिल्कुल, इसलिए दुख की बात है। हमारे संगीत क्यों आज ऐसा ऐसा हालत में है, इतिहास बनते जा रहे हैं, बिल्कुल संगीत, बिल्कुल म्यूजियम का पीस बन के रह गया है, जिंदगी तकरीबन शायद खत्म हो गया लगता है। और मैं ये जो पूछ रहा था आपसे कि ये जो रेपर्टोर था पुराना, जो बंदिशें थी, जो मिजराब के कटाव थे, तार का कटाव, चाहे वो गज से है, वो तो इम्प्लीमेंटेशन है कि टूल कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं, कि पोटा इस्तेमाल हो रहा है या नाखून हो रहा है या झील है या गज है या मिजराब है, वो एक अलग अलग साधन है बजाने के, अक्षर को काटने के। तो वो जो इल्म था पुराना, क्योंकि आपका सेनिया घराना है और दो बड़े जैसे भाई मर्दाना का, गुरु नानक का जो सिलसिला रहा, एक सेनिया स्वामी हरिदास मियां तानसेन का एक सिलसिला दरबारों में रहा, कि हमारे पास हजारों बंदिश हैं, जैसे जैसे मैंने कहा मेरे बुजुर्ग तो गुरु नानक के शिष्य थे, वी गॉट थाउजेंड्स ऑफ कंपोजिशंस ऑफ द गुरु, बड़े बड़े ध्रुपद, एक पदे, दो पदे, ते पदे, चौपदे, पंच पदे, अष्ट पदे, सोलह तुके, छंद, वारे वगैरह, तकरीबन 38-40 किस्म के तालों में। तो वो मैं जानना चाह रहा हूं आपसे, आप बड़े हैं और आपके पास तवारीख आपके जिगर में समोई है, कि वो जो रेपर्टोर था, जो बंदिशें थी पुरानी रुद्रबीन की या बीन की, क्या वो सितार में बच सकी हैं, जीवित हैं अभी, वही बंदिशें हैं या नहीं? तो होती हैं, बड़े उस्ताद अपनी भी चीज बनाते हैं। जान लीजिए हो नहीं सकता, जो बंदिश जब आपके लिए है उसी तर में नहीं बजेगा। अच्छा क्यों नहीं बजेगा? उसका ढांचा, बोल, बनावट कोई मिलता नहीं। अच्छा फिर आज क्यों ध्रुपद कम हो गया, आज बताइए मुझे, आज की बात करते हैं। अगर सितार में हम 4 घंटे अलाप करें कमानी में हॉल में, कोई बैठेगा नहीं। तो युग जो परिवर्तन होता है, उस परिवर्तन के लिए हमें इसके साथ चलना पड़ता है, जो साथ नहीं चलेगा वो पीछे रह जाएगा। और जो लोग पीछे रहना नहीं चाहते साथ जाते हैं। अब देखिए, अब इस जमाने में जो जो लोग आप मिले हैं जिन लोगों से, उन लोगों का नेक्स्ट जेनरेशन क्या हो रहा है, क्या कर रहे हैं बताइए? कुछ भी नहीं। क्यों? जवाब उसको तो आपको देना पड़ेगा जी। वो तो जैसे मेरे दादा भाई कहते थे कि पहले बेटा धर्म ऊपर था, सियासत नीचे थी, आज सियासत ऊपर है, धर्म नीचे रह गया। तो वो कई बातें पुरानी कहते थे कि अब छोड़ो तुम और काम करो, ये गाना बजाना छोड़ो। मेरे दादा भाई तो यूं कहते रहे, मेरे चाचा जितने हैं सब इंजीनियर हैं, कोई डॉक्टर हैं, कोई कुछ हैं, कोई बैंकर्स हैं, बड़े बड़े अहदेदार ब्यूरोक्रेट्स हैं, पर वो संगीत में बस दादाओं तक रह गया था। मैं ही था जो पागल फ्लाइंग छोड़ कर आ गया और डांट खाई आके कि तू पगला हो गया। म्यूजिक करने के लिए पागल होना पड़ेगा जी, टाइम आएगा तो म्यूजिक से कुछ नहीं होगा, धीरे धीरे देखिए लुप्त होते जाएंगे जो हमारे पास, वो भी चले जाएंगे। हम जो सिखा रहे हैं
उसमें से 10 में 5 रह जाएगा, 5 के 4 रह जाएगा, वो 4 जो फिर सिखाएंगे वो 2 हो जाएगा। बिल्कुल, तो धीरे धीरे देखा। ये जो असल में क्या है, कमर्शियल एस्पेक्ट ऑफ दिस म्यूजिक स्पॉइलिंग द ओरिजिनलिटी ऑफ म्यूजिक। कमर्शियल एलिमेंट आने से ही उसके जो ओरिजिनल, इसलिए ध्रुपद का हम ध्रुपद ध्रुपद बोलते जा रहे हैं, सुनते कोई नहीं। और ध्रुपद भी तो कितना बदल गया ना पंडित जी, ये तो 20th सेंचुरी का ध्रुपद है। आलाप का सिलसिला बदल गया, उसमें से शब्द चले गए, मंगलाचरण मर गया, अलाबद रहीमुद्दीन खान साहब की जो मैंने पब्लिकेशन की थी, फहीम साहब और भाई साहब सिकंदर सिंह बागड़िया, बागड़िया साहब से मेरे जो बड़े हैं, उन्होंने 1958-61 में रिकॉर्ड किए हुए, मंगलाचरण गाया जा रहा है उसके बाद आलाप हो रहा है, यानी कि मंगलाचरण का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया आजकल। आनंद कैसे कहते हैं, वो कह रहे हैं कि जिसने आनंद नहीं पाया वो आनंद कहेगा क्या, मतलब कितना बड़ा डिस्कोर्स था, गुणी ज्ञानी लोग थे। आजकल सिर्फ आर्टिस्ट बन के रह गए हैं लोग, विद्वता खत्म हो गई। जो आपका जो दौर है, आप लोगों से जो बातें सुनती अपने उस्तादों की, आप बताते हैं हमें, सदा सुनते हैं कि वो संगीतकार थे पर उससे और भी थे, बड़े भी थे, संगीतकार के अलावा वो स्कॉलर भी थे। ये बताएं क्या दौर था वो? वो दौर चला गया, दौर आएगा नहीं, ये तो हम देख रहे हैं आज जो जमाना आ रहा है, इतने कमर्शियल इन्फ्लुएंस आ गया कि लोग स्टूडेंट सीखना नहीं चाहते, तो जल्दी जल्दी कर दो, हम जल्दी बना दो कुछ। उस जमाने में ऐसा नहीं था कि जल्दी बना दो, हमें सामने सुना है, देखा भी है। फैयाज खान साहब 40 साल तक रियाज किया, वाह, फिर बाद मार्केट में आए। वाह, आज आप कहिए किसी से, बोलिए 4 साल रियाज करो, आप भाग से चले जाएंगे। बिल्कुल। और पंडित जी, मुझे ये समझ आ रही है, जो अक्सर देखते भी हैं कि आपकी बातों से भी थोड़ा दृढ़ हुआ है कि ये जो विरासत है, चाहे वो सूक्ष्म अबोध है जो, यानी कि इंटेंजिबल हेरिटेज है या टेंजिबल हेरिटेज है, जब वो दुकान में डाल दिया जाता है, दुकान की खिड़कियों में बिकने के लिए, और उसका उससे कहा जाए इल्म से और आलिमों से कि अगर तुम बिक सकते हो तो बचो, अगर तुम बिकने योग्य हो तो बचो, नहीं तो मर जाओ। मुझे लगता है कि वो दौर वापस लाना होगा जब आलिमों और इल्म को वतन कहे कि आप हमारी हस्ती हैं, आप हमारी पहचान हैं, आप जीवित रखें, वतन चाहेगा, वतन मुहैया कराएगी, वो इंतजाम करेगा, तब बचता रहा है। सदियों से ऐसी रवायत रही है, दुकानदारों और खरीददारों के मोहताज होकर तो इल्म और आलम दोनों मरे हैं, जीवित कभी बना नहीं है, कुछ तबाह हुआ है, यूं समझ आ रहा है मेरे को। आपका क्या सोचना है इसके बारे में? मैं तो इस बारे में बहुत सोचते सोचते थक गया मैं। जो जो होता है देखते जाओ, जो नहीं कर पाते हो विरोध मत करो, मगर किसी को बोलना मत ये हो नहीं रहा है, ये गलत हो रहा है। इसलिए सबसे बढ़िया है अपना साधना करो, जो उस्ताद ने बताया उसी को अभ्यास करो, बस। धन्यवाद। बिल्कुल बिल्कुल। और धन्यवाद। अच्छा ठीक है, हाँ टाइम भी हो गया, मुझे भी जाना है। तो पंडित जी आपने समय निकाला, आई एम सो ग्रेटफुल, आपने बातें सुनाई, अभी तो बहुत बातें करनी है, परमात्मा की कृपा से कुछ दिनों बाद फिर से थोड़ी देर गुफ्तगू करेंगे और बातें समझेंगे आपसे, पुरानी यादा आपकी यादों में से हम मोती थोड़े परोएंगे, चुनेंगे। कुछ जाने से पहले कुछ दो चार मीट खींचेंगे, कुछ बजाएंगे सुनाएंगे सबके लिए, जाने से पहले आपका मिजाज अगर हो। मैं ज्यादा बैठ नहीं पाता हूं। जी जी मुझे मालूम है। Thank you.
कृष्ण Thank you, Pandit ji. You've taken time out, and you have my prayers and best wishes for a long, long and a healthy and a very happy time ahead. And I hope you're just 85. Just think that 85, as my dada bhai used to say, bhai Avtar Singh, bhai Gurcharan Singh, who knew you very well, wo kehte the ulta kar do, 85 ke nahi hue, 58 ke hue hain. So, आप यूं याद रखिएगा, देखिए मेरी तरफ देखिए, अब देखिए अपनी तस्वीर और मेरे साथ मिलाइए. उस दिन मैं राजन और साजन भाई से भी कह रहा था कि मेरे साथ उबर की शेखी नहीं मारनी, कि आपके सिर्फ मूछे आई हैं. सो आपको मैं ये छेड़ सकता हूँ कह के आपकी तो माशाल्लाह मूछे भी नहीं आई, और देखिए दाढ़ी मेरी है और लंबी है और सफ़ेद है. सो आपको ये देखना है कि आप मेरे से छोटे हैं, और आपको भी सेंचुरी पूरी करनी है. और ना आप हमें डांटना हमें बंद करेंगे, और हम आपको ना छेड़ना बंद करेंगे. अभी लंबी इनिंग्स है, सेंचुरी पूरी करनी है, और सितार महकती रहे, चहकती रहे, और हम सुनते रहें, आपसे सवाल करते रहें, और हंसते खेलते रहें. मैं यही प्रार्थना करता हुआ आपसे इजाज़त लेता हूं. आप कुछ कहना चाहें सबको जो आपसे जुड़े हैं? सब लोगों ने आपको मुबारक भी दी है, आपको शुक्राना भी अर्ज़ किया है, आपको वाह भी कही है. अगर आप जाने से पहले कुछ दो अक्षर उन सब के लिए कहना चाहें अलविदा के तौर पर. सबसे मैं यही प्रार्थना है, आप लोग स्वस्थ रहे. तंदुरुस्ती हजार नियामत हमारे उस्ताद कहते थे. आप लोग सब आज के दिन में, प्रार्थना मेरी यही है, आप सब स्वस्थ रहें और संगीत की सेवा करें, और सब अच्छे अच्छे, मतलब जो क्या बताऊं मैं भूल जाता हूँ, उसको अच्छे चीज़ों से बात करें. मिले लोगों से, मिले कम मिले, मगर संगीत हमारे जो है हमें जिंदगी देती है. संगीत के जरिए हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि हमें सबको दीर्घायु करें और अच्छे रखें. धन्यवाद जी. जी ठीक है पंडित जी, अगली बार मुलाकात होगी मैं आपसे पूछूंगा कि राग क्या होता है, स्वर क्या होता है, लय क्या होती है. तो इंशाल्लाह परमात्मा की कृपा से अगली बार हम थोड़ी और गहराई में चलेंगे. बहुत ही शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी. नमस्कार. थैंक यू प्रतीक एंड योर सन
द लिटिल उस्ताद एंड आई हर्ड हिज वीडियो बाय द वे. अरे शक्ल तो दिखा दे यार प्रतीक, व्हाई डोंट यू कम एंड से हेलो टू एवरीवन. दादाजी के साथ आके बैठो बेटे, कम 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 प्रतीक, तुम भी आ जाओ, से हेलो टू एवरीबॉडी. एंड एज आई टोल्ड यू दैट आई हैव बीन इन कन्वर्सेशन विद मीता. थोड़ा पीछे हो जाओ, ये बहुत दिख नहीं रहे हो, दिख नहीं रहे हो, पीछे पीछे दादाजी के साथ जाके एकदम दीवार के साथ बैठो, फिर यू विल बी विजिबल. सो आई वॉज इन, आई एम इन कन्वर्सेशन विद मीता, विदुषी मीता पंडित एज वेल. सो विल डू अ सीरीज ताकि जो लिविंग लेजेंड्स के साथ जो सब लोग जुड़े हुए हैं, वी विल हैव आवर ओन लिटिल कन्वर्सेशन ऑल्सो लिटिल लेटर, ठीक है ना. सो फ्रेंड्स, दिस इज पंडित जीज सन प्रतीक चौधरी एंड द लिटिल फेलो. हेलो, हाउ आर यू डूइंग? अधिराज, तुम्हारा नाम अधिराज ही है, सच्ची मुच्ची है? अच्छा, और पापा जबरदस्ती सिखाते हैं सितार या प्यार से सिखाते हैं? प्यार से. अच्छा, जोर से बोलो. अच्छा, और दादू दादू डांटते हैं कभी? दादाजी डांटते हैं? और वो बताओ कि अब डांट पड़ती क्यों है, ये भी बताओ, दादू डांटते क्यों है? मैं कभी कभार थोड़ी शैतानी कर देती. आए हाय, शैतानियों पे तेरे कुर्बान जाए. क्या क्या शैतानी करता है रे तू, बता. तो एक तरह से देखिए तीन जेनरेशन है. एग्जैक्टली, एब्सोल्युटली. पंडित जी के बाद हमारा, उसका हमारा बेटा. आमतौर पर आप देखते हैं कि दो जेनरेशन आपको ज्यादातर मिलेंगे. बिल्कुल. प्रतीक, अगर तुम ठीक समझो, सबको दो मिनट के लिए इसको कहो, अपनी सितार अगर एक तानी लगाए, दादू के साथ बैठा है, बापू के साथ बैठा है, इट विल बी वंडरफुल. हाफ पैंट और कच्चा पहन के कच्चा बने के बैठा है. अच्छा, ठीक है. जब when we converse with you, maybe we'll have Pandit ji also come in for a short while. Yeah, that's a good idea. अच्छा, अरे अरे छोटे उस्ताद, तू लास्ट कौन सी क्लास में फेल हुआ रे? मैं फेल नहीं हुआ. सच्ची सच्ची बोल, झूठी बोटी बोलेगा तो देखना फिर. फेल नहीं हुआ. कौन सी क्लास में गए बोलो? मैं सेवंथ में हुआ. कौन सी में? सेवंथ. अरे फिर से झूठ बोला, तू तो नाइन्थ में था. नहीं, अभी 11 साल का हुआ है जस्ट. तेरे इससे तेरी दाढ़ी और मूछ कहाँ गई? परसों तो मेरी तुम्हारी मुलाकात हुई थी, पूरी मूछें थी तेरे मुंह पे, इतनी बड़ी बड़ी. मुझसे कह रहा था, कह रहे आपकी क्या मूछ है, देखो मेरी मूछ कितनी लंबी है. तो ये एक अनोखी मतलब चीज है. तभी मैंने कहा कि तीन जनरेशन हमने एक साथ पाना बड़ा मुश्किल होता है. पूरे भारत वर्ष वेरी रेयर, आई डोंट थिंक, मतलब कहां बहुत मुश्किल से मिलेगा. हां, बहुत कम है. हां बिल्कुल, एब्सोल्युटली. तीनों जनरेशन एक साथ चल रहे हैं तो एक ये भी. No, you're doing wonderful work, and I hear from the university you are also a wonderful teacher, and my best wishes, and I'm so grateful that you're gifting us this little fellow. Huh? Also my father and guru. Yes, of course. Of course. I'm trying to emulate his footsteps. Ab jaise Jaipur Senior Gharana aapne dekha. Satara Pandit ka sitar. Bahut mushkil hai bajana. Yeah, yeah. Jaise Pandit ji ne bataya aapko Komal Gandhar निषाद, ये दो स्वर है नहीं, मगर जिसमें हमें दो स्वर लगते हैं, जैसे राग देश है, दोनों निषाद लगते हैं. एक निषाद को हम खींच के बजाते हैं, एक निषाद को रखते हैं. सिमिलरली फॉर राग, जो जिसमें दो गंधार है, बिल्कुल, एक गंधार को हम रख सकते हैं किसी एक को भी, एक को खींच के बजाते. बिल्कुल, हम जैसे ताउस, हम जैसे ताउस ताउस जैसे बजाते हैं, उस पर भी उतने ही पड़ रहे होते हैं. बिल्कुल, मयूरी वीणा जो है, बिल्कुल, हाँ, 17 है. स्टार्टेड फ्रॉम मस्जिद सेन, फॉर दोज हु डोंट नो, मस्जिद सेन मस्जिद खानीगत. मस्जिद खानीगत, एंड उन्होंने सत्र बढ़ते के सितार की परंपरा शुरू की थी. He was related to Mia Tansen. Right. तानसेन का घराना है जो परंपरा है. सत्र बढ़ते के सितार आज तक चले आ रहे. I am the ninth generation. अधिराज is the tenth. पंडित जी is the seventh generation. All maintaining till from there उस्ताद मुश्ताक अली खान साहब से लेके ऊपर तक. फादर टू सन या गुरु टू शिष्य जाते हुए तानसेन के पास मस्जिद तक गया. वेरी नाइस. नो, इट्स वंडरफुल. घर आने का होल्ड. या परमात्मा कृपा करे. थैंक यू सो मच पंडित जी.
यू वर वंडरफुल टुडे, बड़ा मजा रहा आपको छेड़ा, आपसे छिड़े और खुशियां रहे, बाग बहार रहे, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी, नमस्कार, सत्कृतार। सो फ्रेंड्स, दिस वाज माय कन्वर्सेशन विद पंडित देवू चौधरी एंड ऑफ कोर्स इज वंडरफुल वंडरफुल सन प्रतीक एंड द लिटिल फेलो। सो आई होप यू इंजॉयड। दोस्तों, मैं आस है तुहानू अज दी मुलाकात अच्छी लगी होएगी। पंडित देव चौधरी जिहड़े वतन दे साडे वड्डे सितार वादक हन गे, कल दी मुलाकात बड़ी इंट्रस्टिंग है हजूर। डॉक्टर भरत गुप्त मेरे बहुत ही प्यार वाले ने, बहुत अजीज ने, मेरे वड्डे भरा ने, उन्हां नाल ओह शास्त्रकार हन गे, ओह संस्कृत दे वड्डे स्कॉलर रहे ने। सो कल असी 12 बजे दोपहरे मिलांगे और लंबा सैशन होएगा साढ़े 5-6 घंटे का, वात्सायन वात्स्यायन दे काम सूत्र दे उत्ते, द रियल इंटेंट दे उत्ते ओह गल करनगे, क्योंकि आम तौर पर जिहड़ा एक टबू बना दिता जाता है शास्त्रां दा, जिहड़ा अर्थ तो अनर्थ कर दिता जाता है, जिवें अजकल जिवें दसम बाणी दे उत्ते कई लोग सवाल उठाते हैं जिहड़े नवे ने, जिन्हां नूं पुरानी तवारीख तो वाकफ नहीं हनगे, पुराने अर्थ भेद तो वाकफ नहीं हनगे। सो कल असी वात्स्यायन दे काम सूत्र दे उत्ते असल नीयत की सी, उन्हां दी रियल इंटेंट की है उस शास्त्र दी, उहदे बारे गल करांगे, एस्थेटिक्स बारे गल करांगे। टुमारो फ्रेंड्स, काइंडली मार्क योर डेट, वील मीट एट 12 noon शार्प, दैट मीन्स आई हैव टू गेट अप अर्ली फॉर अबाउट 5-6 hours, 5.5-6 hours वील बी इन कन्वर्सेशन विद डॉक्टर भरत गुप्त, हु इज वन ऑफ इंडियाज फाइनेस्ट स्कॉलर्स। आई विल शेयर विद यू लेटर टुडे एंड अर्ली टुमारो about his contribution, and he'll be speaking on, I'll be doing a series of different scriptures with him. Of course, I'll be in conversation in the next few weeks about Natya Shastra. He's done extensive commentaries on many of these scriptures, but we're starting with Vatsyayana's Kama Sutra, the real intent, tomorrow. And kindly take time out, eat early or eat later, and we'll see you tomorrow at 12 with Dr. Bharat Gupta, who himself is a very, very fine sitar and surbahar player. He studied with some of the finest scholars. Anyway, here is today's thing. I have to go and now start teaching my retreat online, which I'm teaching after 25 years for the first time virtually, starts today. I think it's 7:30. It was supposed to start already. I'll have to rush. So we'll see you tomorrow at 12. खुदा हाफिज, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह, वेरी गुड नाइट, गुड इवनिंग एक्चुअली टू मैनी ऑफ यू हियर इन इंडिया, एंड ए वेरी प्यार और थोड़ी नफरत परी सत्कृतार।